اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، السلام علیکم، ویلکم ٹو لیکچر 9۔ ان پریویس لیکچرز 6, 7 and 8 وی ہیو اسٹڈیڈ ان ڈیٹیل اباؤٹ دا سیریز سرکٹس۔ ہم نے سیریز سرکٹس ریلیٹڈ بہت سے ٹاپکس پڑھے تھے۔ فار ایگزامپل، ہم نے یہ دیکھا تھا کہ سیریز سرکٹ میں ریزسٹنس ٹوٹل کیسے فائنڈ آؤٹ کی جاتی ہے۔ اس کے بعد ہم نے کرنٹ کی بات کی تھی ان سیریز سرکٹ کہ ان سیریز سرکٹ دیر از اونلی ون کرنٹ پاتھ، سو سیریز سرکٹ میں کرنٹ از آلویز ریمین سیم تھرو آل دا ریزسٹرز کنیکٹڈ ان سیریز۔ پھر ہم نے بات کی تھی اپلیکیشنز آف اوہمز لا ان سیریز سرکٹ۔ ہم نے ڈفرینٹ کوسچنز بھی سالو کیے تھے جس میں ہم نے اوہمز لا کو اپلائی کر کے سرکٹ کو انالائز کیا تھا، جس میں ہم نے وولٹیج، کرنٹ اور ریزسٹنس کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کی تھی۔ پھر ہم نے بات کی تھی کہ وولٹیج سورسز ان سیریز سرکٹس، کہ اگر آپ کے پاس وولٹیج سورس سیریز میں کنیکٹ ہوں تو ٹوٹل افیکٹ کیا آتا ہے، ٹوٹل وولٹیج کیسے فائنڈ آؤٹ کی جا سکتی ہے۔ کہ جب سپوز جب آپ کے پاس وولٹیج سورسز سیریز میں لگی ہوں گی ان سیم ڈائریکشن، تو آپ ان کو ایڈ کریں گے۔ جب آپ کے پاس اپوزٹ ڈائریکشن میں لگی ہوں گی وولٹیج سورسز، تو آپ ان کو مائنس کر کے ٹوٹل وولٹیج سورس فائنڈ آؤٹ کریں گے۔ اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ رولز ہے، اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ لا ہے کے وی ایل، ہم نے اس کو اسٹڈی کیا تھا۔ اور کے وی ایل جو ہے یہ صرف اور صرف ہم سیریز سرکٹ پہ اپلائی کرتے ہیں، یا اگر آپ کے پاس ایک کمپلیکیٹڈ سرکٹ ہے تو اس سرکٹ میں جو سیریز پارٹ ہوگا آپ اس پہ صرف کے وی ایل اپلائی کر سکتے ہیں۔ ہم نے پھر وی ڈی آر کی بات کی تھی، وولٹیج ڈیوائڈر رول کی، یہ بھی صرف سیریز سرکٹ کے اوپر ہم اپلائی کرتے ہیں۔ پھر ہم نے پاور ان سیریز سرکٹس بھی دیکھا تھا، اور ہم نے ڈفرینٹ کوسچنس سالو کیے تھے ریلیٹڈ ٹو پاور ان سیریز سرکٹ، کہ ٹوٹل پاور سیریز سرکٹ میں کیسے فائنڈ آؤٹ کی جا سکتی ہے۔ اور اس کے بعد ہم نے وولٹیج میئرمنٹ سیریز سرکٹ میں کی تھی، کہ اگر آپ کو کسی پرٹیکولر پوائنٹ پہ وولٹیج فائنڈ آؤٹ کرنی ہے تو وہ کیسے فائنڈ آؤٹ ہوتی ہے۔ لیکچر 9، پیرلل سرکٹس۔ اس لیکچر میں ہم پیرلل سرکٹس کو ڈیٹیل میں اسٹڈی کریں گے، اور ہم ڈفرینٹ پیرلل سرکٹس کو انالائز کریں گے۔ سب سے پہلے ہم بات کریں گے ریزسٹرز ان پیرلل، کہ ریزسٹرز کو پیرللی کیسے کنیکٹ کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے وولٹیج ان پیرلل سرکٹ کیا ہوتی ہے۔ دین ہم، جیسے کہ ہم نے سیریز سرکٹ میں کے وی ایل کی بات کی تھی، کرچفز وولٹیج لا کی، سیریز سرکٹ میں ہمارے پاس ایک اور لا ہے جس کو کرچفز کرنٹ لا کہتے ہیں۔ ہم کرچفز کرنٹ لا کو دیکھیں گے کہ یہ کیا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم پیرلل سرکٹ میں ٹوٹل ریزسٹنس فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ پھر ہم اوہمز لا کو پیرلل سرکٹ پہ اپلائی کر کے وولٹیج، کرنٹ اینڈ ریزسٹنس فائنڈ آؤٹ کریں گے۔ جیسے کہ سیریز سرکٹ میں ہم نے دیکھا تھا کہ وولٹیج سورسز سیریز میں ایڈ ہوتے ہیں، تو اسی طرح جو کرنٹ سورسز ہیں وہ پیرلل میں ایڈ ہوتے ہیں۔ پھر ہم کرنٹ ڈیوائڈر رول دیکھیں گے، وہ کیا ہوتا ہے۔ اور اسی طرح جیسے کہ ہم سیریز سرکٹ میں پاور دیکھ چکے ہیں کہ پاور کس کی ایکول ہوتی ہے، اس طرح ہم ٹوٹل پاور پیرلل سرکٹ میں بھی فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور پھر کچھ پیرلل سرکٹس کی اپلیکیشنس کی بات کریں گے۔ ریزسٹرز ان پیرلل، فرسٹ ٹاپک ہمارا یہ ہے، وین ٹو آر مور ریزسٹرز آر انڈیویجولی کنیکٹڈ بٹوین ٹو سیپریٹ پوائنٹس۔ فار ایگزامپل، سرکٹ اے میں آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کے پاس ایک پوائنٹ یہ ہے، اس کو ہم پوائنٹ اے کہہ دیتے ہیں، اور ایک پوائنٹ یہ ہے، اس کو ہم پوائنٹ بی کہہ دیتے ہیں۔ تو جب آپ کے پاس ٹو ریزسٹرز انڈیویجولی ان پوائنٹس کے درمیان میں لگی ہوں، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ دے آر ان پیرلل وتھ ایچ ادر۔
पैरेलल सर्किट प्रोवाइड्स मोर देन वन पाथ फॉर करंट. सीरीज सर्किट में हमने देखा था कि देयर इज ओनली वन करंट पाथ, बट इन पैरेलल देयर आर मोर देन वन करंट पाथ्स. ईच करंट पाथ इज कॉल्ड अ ब्रांच एंड अ पैरेलल सर्किट इज वन दैट हैज मोर देन वन ब्रांच. फॉर एग्जाम्पल इस सर्किट में आप देखें तो आपके पास रजिस्टर आर वन और आर टू दे आर इन पैरेलल विद ईच अदर. सपोज सर्किट का टोटल करंट आई टी है. जब ये करंट इस नोड पे आएगा जो कि नोड ए है तो ये यहाँ पे डिवाइड होके करंट आई वन और करंट आई टू बनाएगा. इट मीन्स कि करंट टू ब्रांचेस में डिवाइड हो गया है और ये करंट दोबारा नोड बी में एंटर होगा. आई वन करंट और आई टू नोड बी में जब एंटर होंगे तो ये ऐड अप हो जाएंगे और दोबारा आई टी टोटल करंट बना देंगे. इसी तरह अगर आप और रजिस्टर्स पैरेलल में ऐड करना शुरू कर दें, फॉर एग्जांपल आप आर थ्री और आर फोर को ऐड कर दें, तो आप देख सकते हैं कि आपके पास देर आर फाइव कंपोनेंट्स विच आर पैरेलल विद ईच अदर. वोल्टेज सोर्स आर वन, आर टू, आर थ्री एंड आर फोर. यहाँ पे आपके पास जो बैटरी से करंट निकल रहा है दैट इज आई टोटल और ये इस नोड ए पे आके डिवाइड होगा और आर वन में से करंट आई वन पास करेगा, आर टू में से करंट आर टू पास करेगा, आर थ्री में से करंट आई थ्री पास करेगा और आर फोर में से करंट आई फोर पास करेगा. अब ये जो आप ब्लू डॉट्स देख रहे हैं ये एक्चुअली दीज पॉइंट्स आर इलेक्ट्रिकली सेम. इस तरह आप ग्रीन डॉट्स देख रहे हैं दीज थ्री पॉइंट्स आर इलेक्ट्रिकली सेम. इट मीन्स कि आपके पास जितने भी रजिस्टर्स हैं वो सारे के सारे पॉइंट ए से कनेक्टेड हैं और इस साइड भी जितने भी रजिस्टर्स हैं पॉइंट बी पे वो रजिस्टर्स की दूसरी साइड जो है वो पॉइंट बी के साथ कनेक्टेड है. तो यहाँ पे आपके पास टोटल करंट नोड ए सेंटर होता है और वो डिवाइड हो जाता है आई वन, आई टू, आई थ्री और आई फोर में. इसी तरह ये चारों करंट्स ऐड होते हैं नोड बी पे और दोबारा आपके पास टोटल करंट आ जाता है. देयर इज अ रूल फॉर आइडेंटिफाइंग पैरेलल सर्किट इज एज फॉलो. इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट रूल जिससे आपको पता चलता है कि आपका किसी भी कॉम्प्लिकेटेड सर्किट का कौन सा पोर्शन पैरेलल है और कौन सा पोर्शन सीरीज में है. इफ देयर इज मोर देन वन करंट पाथ बिटवीन टू सेपरेट पॉइंट्स एंड इफ द वोल्टेज बिटवीन दोज टू पॉइंट्स ऑल्सो अपीयर्स अक्रॉस ईच ऑफ द ब्रांच देन देयर इज अ पैरेलल सर्किट बिटवीन दीज टू नोड्स. फॉर एग्जाम्पल मैं एक सर्किट बनाता हूँ ये रजिस्टर आर वन है सपोज, ये आर टू है और ये आर थ्री है और ये आपके पास सोर्स वोल्टेज है. अब इस केस में आप देखें कि क्या आर वन, आर टू, आर थ्री तीनों आपस में पैरेलल हैं. नो, आप देख सकते हैं कि आपके पास जो टोटल करंट है जो बैटरी से निकल रहा है दैट इज आई टी और ये करंट इस नोड पे, इसको मैं नोड ए कह देता हूँ, इस नोड पे आके डिवाइड होगा, यहाँ पे आई टू बना देगा और यहाँ पे करंट आई थ्री बन जाएगा और अगेन ये दोनों करंट्स नोड बी पे ऐड होके टोटल करंट बनाएंगे और बैटरी की नेगेटिव साइड से एंटर हो जाएंगे. तो अब आप देख सकते हैं कि नोड ए और नोड बी के दरमियान दो रेजिस्टर्स आर टू और आर थ्री कनेक्टेड हैं.
ये दोनों आपस में पैरेलल हैं और इनके अक्रॉस वोल्टेज भी सेम होगी. वोल्टेज अक्रॉस आर टू विल बी द सेम वोल्टेज एज वोल्टेज अक्रॉस आर थ्री. और ये दोनों जो हैं ये देन आर वन के साथ सीरीज में है. वोल्टेज इन अ पैरेलल सर्किट. द वोल्टेज अक्रॉस एनी गिवन ब्रांच ऑफ अ पैरेलल सर्किट इज इक्वल टू द वोल्टेज अक्रॉस ईच ऑफ द अदर ब्रांचेस इन पैरेलल. ये आपके पास तीन रेजिस्टर्स हैं. जो ये रेजिस्टर है ये पॉइंट बी के साथ कनेक्टेड है लेफ्ट साइड से, ये रेजिस्टर पॉइंट सी के साथ कनेक्टेड है लेफ्ट साइड पे, और ये रेजिस्टर पॉइंट डी के साथ कनेक्टेड है लेफ्ट साइड पे. इसी तरह ये रेजिस्टर राइट साइड पे पॉइंट जी के साथ कनेक्टेड है, ये रेजिस्टर राइट साइड पे पॉइंट एफ के साथ कनेक्टेड है, और ये रेजिस्टर राइट साइड पे पॉइंट ई के साथ कनेक्टेड है. तो हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि लेफ्ट साइड पे जो पॉइंट्स हैं ए बी सी एंड डी, दिस पॉइंट्स आर इलेक्ट्रिकली सेम. इसी तरह राइट साइड पे आपके पास जो पॉइंट हैं ई एफ जी एंड एच, दीज आर इलेक्ट्रिकली सेम पॉइंट्स. लेफ्ट साइड पे पॉइंट ए भी इसी का पार्ट बनता है. सो वी कैन से दैट पॉइंट ए बी सी एंड डी, दिस पॉइंट्स आर कॉमन, दिस फोर पॉइंट्स आर इलेक्ट्रिकली सेम, बिकॉज ये चारों पॉइंट्स आपस में इंटर कनेक्टेड हैं. इसी तरह राइट साइड पे आप देखेंगे तो आपके पास पॉइंट ई एफ जी एच, ये चारों पॉइंट्स इलेक्ट्रिकली सेम हैं. तो आप इस सर्किट को रीड्रा करके ऐसे भी बना सकते हैं. आप देख सकते हैं कि इस रेजिस्टर को डायरेक्टली नेगेटिव साइड के साथ कनेक्ट किया हुआ है, इस रेजिस्टर को डायरेक्टली नेगेटिव साइड के साथ कनेक्ट किया हुआ है, और इस रेजिस्टर को डायरेक्टली नेगेटिव साइड के साथ कनेक्टेड किया गया है, और इसी तरह इन तीनों रेजिस्टर्स को राइट साइड पे भी पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट किया गया हुआ है. तो आप जब इनके अक्रॉस वोल्टेज फाइंड आउट करेंगे, क्योंकि ये तीनों पैरेलल हैं तो पैरेलल में रेजिस्टर के अक्रॉस वोल्टेज सेम होती है. तो आप जब वोल्ट मीटर यहाँ लगाएंगे तो यहाँ भी आपके पास वोल्टेज वी आएगी, यहाँ भी आपके पास वोल्टेज वही वी आएगी, और यहाँ पे भी वोल्टेज आपके पास वी, तीनों के अक्रॉस वोल्टेज सेम होगी. सो हम कह सकते हैं कि पैरेलल सर्किट में वोल्टेज अक्रॉस ईच रेजिस्टर इज सेम बट करंट चेंजेस. एक क्वेश्चन है, डिटरमिन द वोल्टेज अक्रॉस ईच रेजिस्टर इन द फॉलोइंग फिगर. ये आपके पास एक सर्किट है जिसमें आप देख सकते हैं कि आपके पास 1, 2, 3, 4, 5, 6 टोटल कंपोनेंट्स हैं, और ये सब के सब आपस में पैरेलल हैं. आर वन इज इन पैरेलल विद 20 वोल्ट सोर्स वोल्टेज, एंड दिस इज पैरेलल विद आर टू, एंड दिस इज पैरेलल विद आर थ्री, एंड दिस इज पैरेलल विद आर फोर, एंड दिस इज पैरेलल विद आर फाइव. इट मीन्स कि ये जितने भी कंपोनेंट्स इस सर्किट में लगे हुए हैं दे आर ऑल पैरेलल विद ईच अदर. तो क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि डिटरमिन द वोल्टेज अक्रॉस ईच रेजिस्टर इन द फॉलोइंग फिगर. तो जैसे कि हमने पिछली स्लाइड में देखा था कि वोल्टेज पैरेलल सर्किट में सेम होती है, तो हम कह सकते हैं कि वी वन इज इक्वल टू वी टू is equal to V3 is equal to V4 and this is equal to V5. इन सब रेजिस्टर्स की वोल्टेजेस सेम होंगी, और दिस इज इक्वल टू सोर्स वोल्टेज. तो इट मीन्स कि आपके पास जो V1 है दैट इज इक्वल टू 25, V2 है
वो भी 25 वोल्ट की इक्वल है, V3 भी आपके पास 25 वोल्ट की इक्वल है, V4 भी आपके पास 25 वोल्ट की इक्वल है, V5 भी आपके पास 25 वोल्ट के इक्वल है, V5 भी आपके पास 25 वोल्ट के इक्वल है। अब आप इस सर्किट में नोट कर सकते हैं कि आपके पास ये सारे पॉइंट इलेक्ट्रिकली सेम है, इसी तरह आपके पास ये वाले सारे पॉइंट्स इलेक्ट्रिकली सेम है। इट मीन्स कि आपके पास जितने भी रेजिस्टर्स हैं उनकी एक साइड इस साइड से कनेक्टेड है, इन पॉइंट्स के साथ कनेक्टेड है, और दूसरी साइड इन पॉइंट्स के साथ कनेक्टेड है। एक और क्वेश्चन है, इन द फॉलोइंग फिगर हाउ मच वोल्टेज डज वोल्ट मीटर 1 इंडिकेट, वोल्ट मीटर 2 इंडिकेट। ये आपके पास एक सर्किट है, ये ट्रायंगल बनी हुई है आपके पास, और आप देख सकते हैं कि ये आपके पास वोल्ट मीटर 1 है और ये वोल्ट मीटर 2 है। तो हमने देखना है कि वोल्ट मीटर 1 के क्रॉस कितनी वोल्टेज आ रही है, और वोल्ट मीटर 2 हमें कितनी वोल्टेज शो करेगा। तो V1 जो वोल्ट मीटर है वो एक्चुअली वोल्टेज शो कर रहा है अक्रॉस R1। एंड दिस क्वेश्चन अगेन, अब हम एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इन द फॉलोइंग फिगर हाउ मच वोल्टेज डज वोल्ट मीटर 1 इंडिकेट, वोल्ट मीटर 2 इंडिकेट। ये एक सर्किट है हमारे पास, इसमें 50 वोल्ट की सोर्स वोल्टेज है, इसमें आपके पास एक R1 रेजिस्टर है और एक R2 रेजिस्टर है, और ये बजाय आपको एक ट्रायंगल नज़र आ रही है। लेकिन अगर इस सर्किट को मैं रीड्रॉ करूं तो आपके पास जो नई फॉर्म बन जाएगी सर्किट की, तो यहाँ पे आपको 50 वोल्ट्स गिवन है और ये आपके पास R1 रेजिस्टर है और ये आपके पास R2 रेजिस्टर है। तो जो वोल्ट मीटर 1 है वो R1 के क्रॉस कनेक्टेड है, और जो वोल्ट मीटर 2 है वो R2 के क्रॉस कनेक्टेड है। तो आप देख सकते हैं कि R1 और R2 दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं, तो पैरेलल में वोल्टेज सेम होती है। तो R1 के क्रॉस कितनी वोल्टेज है, 50 वोल्ट्स, तो R2 के क्रॉस भी वोल्टेज 50 वोल्ट्स ही होगी, क्योंकि ये पॉइंट और ये पॉइंट इलेक्ट्रिकली सेम है। तो जो वोल्ट मीटर 1 है वो हमें वोल्टेज शो करेगा 50 वोल्ट, और वोल्ट मीटर 2 जो है वो हमें वोल्टेज शो करेगा 50 वोल्ट, बिकॉज दे आर पैरेलल विद ईच अदर। किरचॉफ्स करंट लॉ, एज वी नो दैट किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ deals with voltages in a single closed path. Kirchhoff's current law applies to current in multiple paths. Kirchhoff's current law को abbreviate किया जाता है KCL के साथ, और इसको state किया जा सकता है like this: the sum of the currents into a node, total current in, is equal to the sum of the currents out of that node, total current out. अगर आपके पास एक सर्किट है like this,
इट इज अ सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन सर्किट। तो हम बात करते हैं इस नोड की, जैसे सपोज आपके पास एक नोड ए है, तो जो करंट इस नोड में एंटर हो रहा होगा इसको मैं आई टी कह देता हूँ, और यहाँ जो करंट होगा इसको मैं आई वन कह देता हूँ, और यहाँ जो करंट होगा वो आई टू हो जाएगा। तो जो करंट आई टी में एंटर हो रहा है दैट इज इक्वल टू द सम ऑफ करंट्स लिविंग द नोड ए, तो दिस इज नॉन एज किरचॉफ्स करंट लॉ। नोड, व्हाट इज नोड? अ नोड और अ जंक्शन इज अ पॉइंट इन अ सर्किट वेयर टू और मोर कंपोनेंट्स आर कनेक्टेड। जब आपके पास दो या दो से ज़्यादा कंपोनेंट्स हो, वो कंपोनेंट्स आपके पास रेजिस्टर्स भी हो सकते हैं, वो कंपोनेंट्स आपके पास कैपेसिटर्स भी हो सकते हैं, वो कंपोनेंट्स आपके पास इंडक्टर्स भी हो सकते हैं। जब दो या दो से ज़्यादा कंपोनेंट्स को आप एक ही पॉइंट पे अटैच करेंगे तो वो आपके पास एक नोड बन जाता है। और इन पैरेलल सर्किट अ नोड और जंक्शन इज अ पॉइंट वेयर द पैरेलल ब्रांचेस कम टुगेदर। फॉर एग्जांपल इस फिगर में आप देखें कि आपके पास देयर आर टू नोड्स, दिस इज नोड ए एंड दिस इज नोड बी। अब जो बैटरी है वो टोटल करंट आई टी प्रोवाइड कर रही है, और जब ये टोटल करंट नोड ए में एंटर होगा तो आपके पास ये करंट डिवाइड हो जाएगा थ्री ब्रांचेस में, एक आई वन बन जाएगा, दूसरा आई टू बन जाएगा, और तीसरा करंट आई थ्री बन जाएगा। और जब ये करंट इस नोड बी में एंटर होंगे जहाँ पे ये तीनों रेजिस्टर्स कनेक्टेड हैं, तो ये तीनों करंट्स इस नोड में ऐड होंगे और ये दोबारा टोटल करंट आई टी बना देंगे जो बैटरी की नेगेटिव टर्मिनल में चला जाएगा। तो नोड ए पे अगर हम केसीएल अप्लाई करें तो आप देख सकते हैं कि नोड ए में जो करंट एंटर हो रहा है दैट इज़ आई टी, और नोड ए से जो करंट लीव करें वो आई वन आई टू आई थ्री, और इन तीनों को ऐड कर देंगे तो ये आई टी के इक्वल आ जाएगा। इसी तरह हम नोड बी की बात करते हैं, नोड बी में अब तीन करंट्स ऐड हो रहे हैं आई वन आई टू और आई थ्री, और ये तीनों करंट्स इस नोड में एंटर हो रहे हैं और एक ही करंट लीव कर रहा है विच इज़ आई टी। तो अगेन आपके पास नोड बी पे ये सेम इक्वेशन बन जाएगी। जनरलाइज्ड सर्किट नोड इलस्ट्रेटिंग किरचॉफ्स करंट लॉ। अब केसीएल को हम मज़ीद एक और मेथड से इलस्ट्रेट करने की कोशिश करते हैं। सपोज़ आपके पास ये एक नोड है, अब आप देख सकते हैं कि आपके पास इस नोड में करंट आई इन वन थ्रू करंट आई इन एन तक एंटर हो रहे हैं, और इस नोड से करंट आई आउट वन थ्रू आई आउट एम तक करंट लीव कर रहे हैं, वेयर एन ये आप देख सकते हैं कैन बी एनी नंबर, एंड वेयर एम इज आल्सो इट कैन बी एनी नंबर, बट इट इज नॉट necessarily important that m is equal to n. तो अगर हम इसकी इक्वेशन लिखने की कोशिश करें तो आप देख सकते हैं कि according to KCL the current entering in a node, the sum of currents entering in a node is equal to the sum of current leaving the node, I in 1, I in 2, I in 3, to I n, n तक currents इस node में enter हो रहे हैं, इसी तरह I out 1, I out 2, to I out m तक currents इस node को leave कर रहे हैं, तो ये दोनों same हो जाएंगे according to KCL, और जब आप is equal to
के राइट साइड पे जो इक्वेशन है उसको इज इक्वल टू के लेफ्ट साइड पे लेके आएंगे तो उनके साथ नेगेटिव साइन आ जाएगा और आपके पास राइट साइड पे ज़ीरो आ जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि द अलजेब्रिक सम ऑफ ऑल द करंट्स एंटरिंग एंड लीविंग द नोड इज इक्वल टू ज़ीरो। अब एक क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं रिलेटेड टू KCL। द ब्रांच करंट्स आर शोन इन द सर्किट ऑफ फॉलोइंग फिगर। डिटरमिन द टोटल करंट एंटरिंग नोड ए एंड द टोटल करंट लीविंग नोड बी। अब आपके पास इस सर्किट में ये नोड ए है और ये नोड बी है और इसमें टोटल करंट IT एंटर हो रहा है और I1 हमें गिवन है 5 mA है और I2 हमें गिवन है 12 mA। इस सर्किट में हमें जो डाटा गिवन है दैट इज ओनली I1 विच इज इक्वल टू 5 mA एंड I2 विच इज इक्वल टू 12 mA। एट नोड ए बाय KCL हम लिख सकते हैं IT इज इक्वल टू I1 प्लस I2। तो I1 की वैल्यू 5 पुट करें और I2 की वैल्यू 12 पुट करें तो आपके पास IT की वैल्यू आ जाएगी 17 mA। इसी तरह हम नोड बी की बात करते हैं। एट नोड बी अगेन बाय KCL वी नो दैट I1 प्लस I2 is equal to IT। तो इस नोड में आप देख सकते हैं कि I1 करंट एंटर हो रहा है और I2 यहाँ से एंटर हो रहा है। तो अगेन आप इसमें I1 की वैल्यू 5 पुट करें, I2 की वैल्यू 12 पुट करें तो आपके पास ये आ जाएगा 17 mA की इक्वल। द टोटल करंट एट नोड ए इज 17 mA एंड द टोटल करंट एट नोड बी इज ऑल्सो 17 mA। तो इसमें आप ये देख सकते हैं कि आपके पास जो पॉजिटिव साइड से टोटल करंट लीव कर रहा है उतना ही करंट दोबारा नेगेटिव साइड से एंटर हो रहा है। तो हम कह सकते हैं कि बैटरी का लिविंग करंट और एंटरिंग करंट दे आर ऑलवेज सेम। एक और क्वेश्चन है डिटरमिन द करंट I2 थ्रू R2 इन द फॉलोइंग फिगर। ये आपके पास एक सर्किट है जिसमें आपके पास वोल्टेज सोर्स है एक और आपके पास तीन रेजिस्टर्स हैं R1, R2 और R3। ये तीनों एक दूसरे के पैरेलल हैं। अब आपको यहाँ पे टोटल करंट गिवन है विच इज 100 mA। तो यहाँ पे हम डाटा लिखते हैं IT जो हमें गिवन है दैट इज 100 mA और जो करंट R1 में से पास कर रहा है दैट इज I1 एंड इट इज इक्वल टू 30 mA और जो करंट R2 में से पास कर रहा है दैट इज I2 एंड इट इज इक्वल टू क्वेश्चन मार्क बिकॉज वी हैव टू फाइंड आउट दिस करंट। और जो करंट R3 में से पास कर रहा है दैट इज इक्वल टू 20 mA। तो बाय KCL वी नो दैट IT is equal to I1
प्लस आई टू प्लस आई थ्री। हमें आई टी की वैल्यू गिवन है विच इज़ 100 मिली एम्पेयर, हम इसे पुट कर देते हैं। आई वन की वैल्यू हमें गिवन है 30 मिली एम्पेयर, हम इसे पुट कर देते हैं। आई टू हमने फाइंड आउट करना है विच इज़ द करंट थ्रू आर टू, और आई थ्री की वैल्यू हमें गिवन है 20 मिली एम्पेयर। इसको आप जब रीअरेंज करेंगे तो 30 मिली एम्पेयर और 20 मिली एम्पेयर लेफ्ट साइड पे आके 100 में से माइनस हो जाएंगे, तो आपके पास आई टू आ जाएगा 50 मिली एम्पेयर्स। एक और क्वेश्चन है रिलेटेड टू केसीएल। यूज केसीएल टू फाइंड द करंट मेजर्ड बाय एमीटर A3 एंड A5 इन द फॉलोइंग फिगर। आपके पास फाइव एमीटर्स हैं A1, A2, A3, A4, A5। जो करंट A1 में से पास कर रहा है दैट इज़ 5 मिली एम्पेयर, जो करंट A2 में से पास कर रहा है दैट इज़ 1.5 मिली एम्पेयर, A3 में से कितना करंट पास कर रहा है हमने ये फाइंड आउट करना है, A4 में से 1 मिली एम्पेयर करंट पास कर रहा है, और A5 में से भी जितना करंट पास आउट कर रहा है वो हमने फाइंड आउट करना है। तो A1 में से जो करंट पास आउट कर रहा है दैट इज़ द टोटल करंट ऑफ द सर्किट, और A2 में से जो करंट पास कर रहा है दैट इज I1, दैट इज द करंट थ्रू R1। A3 में से जो करंट पास कर रहा है वो करंट है जो X नोड के बाद हमें मिलता है। A4 में से जो करंट पास कर रहा है दैट इज द करंट थ्रू R2, और A5 में से जो करंट पास कर रहा है दैट इज द करंट थ्रू R3। इसमें हमें करंट फाइंड आउट करना है जो मीटर A3 में से पास करेगा और जो मीटर A5 में से पास करेगा। एट नोड X अगर हम KCL अप्लाई करें तो आप देख सकते हैं कि 5 मिली एम्पियर करंट एंटर हो रहा है, तो हम लिख सकते हैं कि 5 मिली एम्पियर इज इक्वल टू जो इस नोड एक्स से करंट लीव कर रहे हैं वो एक I1 है विच इज़ अ करंट थ्रू R1, एंड दूसरा जो मीटर एमीटर A3 में से पास कर रहा है वो हमने फाइंड आउट करना है। सो जब आप यहाँ पे I1 की वैल्यू पुट करेंगे दैट इज 1.5 मिली एम्पियर प्लस IA3। जब इस इक्वेशन को आप रीअरेंज करेंगे तो आपके पास जो मीटर A3 में से करंट पास कर रहा है दैट विल बी इक्वल टू 5 मिली एम्पियर माइनस 1.5 मिली एम्पियर। सो IA3 इज इक्वल टू 3.5 मिली एम्पियर। तो यहाँ से जो करंट आपके पास पास कर रहा है दैट इज 3.5 मिली एम्पियर। नाउ एट नोड Y हम KCL अप्लाई करते हैं, तो नोड Y पे जब हम KCL अप्लाई करेंगे तो दैट विल बी IA3 इज इक्वल टू I2 विच इज द करंट फ्लोइंग थ्रू R2 प्लस IA5 विच इज द करंट फ्लोइंग थ्रू मीटर A5। तो IA3 की वैल्यू हमने फाइंड आउट कर ली है, I2 की वैल्यू हमें गिवन है विच इज़ 1 मिली एम्पेयर, तो यहाँ से हम आई
ए फाइव की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं, इट इज इक्वल टू आई ए थ्री माइनस आई टू। तो आई ए थ्री की वैल्यू हमारे पास आ गई 3.5 मिली एम्पियर, माइनस आई टू की वैल्यू हमारे पास 1 है, 1 मिली एम्पियर, तो ये आपके पास आ जाएगा 2.5 मिली एम्पियर। सो जो मीटर है एम मीटर ए थ्री वो 3.5 मिली एम्पियर करंट बेयर करेगा, और जो मीटर ए फाइव है वो 2.5 मिली एम्पियर करंट मेयर करेगा। टोटल पैरेलल रेजिस्टेंस, व्हेन रेजिस्टर्स आर कनेक्टेड इन पैरेलल द टोटल रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट डिक्रीजेस। द टोटल रेजिस्टेंस ऑफ अ पैरेलल सर्किट इज ऑलवेज लेस देन द वैल्यू ऑफ द स्मॉलेस्ट रेजिस्टर। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके पास एक सर्किट है लाइक दिस, यहाँ आपके पास एक वोल्टेज सोर्स है, यहाँ पे आपके पास एक रेजिस्टर आर वन है, तो जब आप इसमें करंट फाइंड आउट करेंगे तो एज वी नो बाय ओम्स लॉ आई टी इज इक्वल टू वी एस बाय आर वन। तो आई टी इज इक्वल टू आई वन बिकॉज देयर इज ओनली वन करंट पाथ, तो जो टोटल करंट होगा वही आर वन में से पास करेगा, सो आई टी इज इक्वल टू आई वन। अब जब आप इस सर्किट में एक और रजिस्टर आर टू को पैरेलल कनेक्ट कर देते हैं, अब इस केस में आपके पास जो टोटल करंट है दैट इंक्लूड्स आई वन एंड आई टू, बिकॉज आपके पास जो टोटल करंट है जो बैटरी प्रोड्यूस कर रही है वो इस नोड पे आके डिवाइड होगी और आई वन और आई टू करंट बनाएगी। तो इस सर्किट में आप देख सकते हैं कि जब आपके पास पैरेलल में रेजिस्टेंस इंक्रीज होना शुरू हो जाए तो टोटल रेजिस्टेंस की वैल्यू हो जाती है कम, जबकि करंट जो ये रेजिस्टर्स ड्रॉ करेंगे बैटरी से वो ज़्यादा होना शुरू हो जाता है। फॉर एग्जांपल, अगर आपके पास एक रेजिस्टर 10 ओम का है और दूसरा रेजिस्टर 100 ओम का है, और अगर आप इन दोनों को पैरेलल कनेक्ट करेंगे तो आपके पास जो टोटल रेजिस्टेंस आएगी दैट विल बी लेस देन 10 ओम। तो जब पैरेलल में आपके पास रेजिस्टर्स कनेक्टेड हों तो जो सबसे कम वैल्यू का रेजिस्टर होगा आपके जो टोटल आएगा पैरेलल सर्किट का वो सबसे कम वैल्यू रेजिस्टर के करीब करीब होगा। तो सीरीज में जब आप रेजिस्टर्स बढ़ाते हैं तो आपके पास टोटल रेजिस्टेंस ज़्यादा होती जाती है और टोटल करंट कम होता जाता है। पैरेलल सर्किट में जब आप रेजिस्टर्स इंक्रीज करते हैं इन पैरेलल तो आपके पास रेजिस्टेंस कम होती जाती है और करंट ज़्यादा होता जाता है। अब हम बात करते हैं फार्मूला फॉर टोटल पैरेलल रेजिस्टेंस। सपोज आपके पास एन रेजिस्टर्स हैं जो पैरेलल कनेक्ट हैं, आर वन आर टू आर थ्री टू आर एन, और इनमें से जो करंट पास करे वो आई वन आई टू आई थ्री टू आई एन है। तो फ्रॉम किरचॉफ्स लॉ वी नो दैट आई टी इज इक्वल टू आई वन प्लस आई टू प्लस आई थ्री प्लस आई एन। As we know by Ohm's law, IT is equal to VS by RT, I1 is equal to V1 by R1, and we know that V1 is equal to VS, क्योंकि रजिस्टर्स आपके पास पैरेलल में कनेक्टेड हैं,
तो हर रजिस्टर के क्रॉस वही वोल्टेज होगी जो सोर्स वोल्टेज के अक्रॉस होगी। तो हम फिर लिख सकते हैं I1 is equal to Vs by R1, I2 is equal to Vs by R2, and IN is equal to Vs by RN। अगर राइट साइड पे हम Vs को फैक्टर्ड आउट करें तो आपके पास जो नई इक्वेशन बनेगी वो वी एस बाई आर टी इज इक्वल टू वी एस आई बाई आर वन आई बाई आर टू एंड आई बाई आर वन हो जाएगा। ये वी एस और ये वी एस आपस में कैंसिल हो जाएंगे तो आपके पास आई आर टी आ जाएगा। आई बाई आर टी इज इक्वल टू वन बाई आर वन प्लस वन बाय आर टू एंड वन बाय आर एन। अगर इसको आप कंडक्टेंस की फॉर्म में लिखें तो आप इसको लिख सकते हैं जी टी इज इक्वल टू जी वन प्लस जी टू अप टू जी एन। सो वी कैन से दैट आर टी इज इक्वल टू वन बाय जी टी। तो ये जो इक्वेशन है ये इस इक्वेशन की मदद से आप पैरेलल सर्किट में टोटल रेजिस्टेंस फाइंड आउट कर सकते हैं। एक क्वेश्चन है कैलकुलेट द टोटल पैरेलल रेजिस्टेंस बिटवीन पॉइंट ए एंड बी ऑफ द सर्किट इन द फॉलोइंग फिगर। हमने पॉइंट ए और पॉइंट बी के दरमियान टोटल रेजिस्टेंस फाइंड आउट करनी है। हम इसको लिख सकते हैं जी वन इज इक्वल टू वन बाय आर वन। सो जब इसमें आप आर वन की वैल्यू पुट करेंगे और इसको वन से डिवाइड करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा 10 मिली सीमेंस, बिकॉज कंडक्टेंस की यूनिट सीमेंस होती है। इसी तरह जब आप जी टू फाइंड आउट करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा 1 बाई आर टू इज इक्वल टू, जब 1 बाई 47 आप करेंगे तो आपके पास 21.3 मिली सीमेंस की इक्वल आ जाएगी जी टू की वैल्यू। इसी तरह जब आप जी थ्री फाइंड आउट करेंगे तो ये 1 बाई आर थ्री की इक्वल होगा, और जब आर थ्री की वैल्यू 22 ओम इसमें पुट करेंगे आर थ्री की जगह और इसको 1 से डिवाइड करेंगे तो आपके पास 45.5 मिली सीमेंस आ जाएगा। और टोटल कंडक्टेंस कितनी होगी इस सर्किट की, जी वन प्लस जी टू प्लस जी थ्री। तो जी वन जी टू और जी थ्री की वैल्यूज ये वाली आप इसमें पुट करेंगे तो आपके पास जी टी आ जाएगा 76.8 मिली सेकेंड। और एज वी नो दैट आर टी इज इक्वल टू जी टी वन बाय जी टी, और इसमें आप जब जी टी की वैल्यू पुट करेंगे 76.8 मिली सीमेंस और वन से इसको डिवाइड करेंगे तो आपके पास आर टी की वैल्यू आ जाएगी 130 ओम। तो आर टी या इसको आप आर ए भी कह सकते हैं कि रेजिस्टेंस बिटवीन पॉइंट ए एंड बी इज इक्वल टू 130 ओम। द केस ऑफ टू रेजिस्टर्स इन पैरेलल, अगर आपके पास सपोज दो रेजिस्टर्स हैं विच आर कनेक्टेड इन पैरेलल, इसको मैं आर वन कहता हूँ इसको आर टू कहता हूँ, तो आप इसका
RT कैसे फाइंड आउट करेंगे, आइए देखते हैं। RT पैरेलल सर्किट में हम ऐसे फाइंड आउट करते हैं, 1 बाय RT इज इक्वल टू 1 बाय R1 प्लस 1 बाय R2। इस कैल्शियम आप ले लें और यहाँ पे आपके पास आ जाएगा R2 और यहाँ पे आपके पास आ जाएगा R1, और जब आप इसका रेसिप्रोकल लेंगे तो आपके पास RT आ जाएगा R1 इंटू आर टू आर वन प्लस आर टू। तो आप देख सकते हैं कि जब आपके पास दो रेजिस्टर्स पैरेलल हों तो आप उसके आर टी को डायरेक्टली ऐसे भी लिख सकते हैं, आर वन इंटू आर टू डिवाइडेड बाई आर वन प्लस आर टू। सो द टोटल रेजिस्टेंस फॉर टू रेजिस्टर्स इन पैरेलल इज इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ टू रेजिस्टर्स डिवाइडेड बाय द सम ऑफ टू रेजिस्टर्स। द केस ऑफ इक्वल वैल्यू रेजिस्टर्स इन पैरेलल, अगर सपोज आपके पास इक्वल वैल्यू रेजिस्टर्स पैरेलल में कनेक्टेड हैं तो उनका आर टी एज वी नो दैट इज इक्वल टू 1 बाय आर वन प्लस 1 बाय आर टू प्लस 1 बाय आर थ्री एंड सो ऑन अप टू 1 बाय आर एन। क्योंकि हम बात कर रहे हैं इक्वल वैल्यू रेजिस्टर्स की, तो इन सब रेजिस्टर्स की वैल्यू सेम होगी, तो आप इसमें पुट कर सकते हैं 1 बाय आर प्लस 1 बाय आर प्लस 1 बाय आर एंड अप टू 1 बाय आर, वेयर एन इज द नंबर ऑफ टोटल रेजिस्टेंस इन पैरेलल सर्किट। अब आप देख सकते हैं कि डिनोमिनेटर में आपके पास सेम टर्म रिपीट हो रही है, तो आप इसको लिख सकते हैं n टाइम्स 1 बाय आर, जिसको फिर हम लिख सकते हैं 1 बाय आर टी इज इक्वल टू n बाय आर, और इसको अगर आप रीअरेंज करें तो आर टी इज इक्वल टू आर बाय एन बन जाएगा। तो अगर आपके पास इक्वल वैल्यू रेजिस्टर्स पैरेलल में कनेक्ट हों और आप आर टी फाइंड आउट करना चाह रहे हैं, तो आप किसी भी एक रजिस्टर की वैल्यू को टोटल नंबर ऑफ रजिस्टर से डिवाइड कर देंगे तो आपके पास उस सर्किट का आर टी आ जाएगा। डिटर्मिनिंग एन अननोन पैरेलल रजिस्टर, सपोज आपके पास एक सर्किट है जिसमें दो रेजिस्टर्स पैरेलल में कनेक्टेड हैं, इसको मैं आर ए कह देता हूं और इसको मैं आर एक्स कह देता हूं, और यहां पे जो आपको रेजिस्टेंस नजर आ रही होगी टोटल दैट इज आर टी। तो अगर सपोज आपको आर टी भी पता है, आपको आर ए भी पता है, लेकिन आपको दूसरे रजिस्टर की वैल्यू नहीं पता, आर एक्स की वैल्यू आपको नहीं पता, तो आप उसको कैसे फाइंड आउट करेंगे? तो हम लिख सकते हैं कि 1 बाय आर टी इज इक्वल टू 1 बाय आर ए प्लस 1 बाय आर एक्स, क्योंकि आर टी पैरेलल में फाइंड आउट करने का ये फार्मूला है। इसको रीअरेंज करते हैं, आर टी इस तरह और इस आर ए को हम स्टेप ले आते हैं, तो आपके पास यहाँ पे क्या बने बचेगा 1 बाय आर एक्स। यहाँ आप इसका एलसीएम ले लें, ये आपके पास बन जाएगा आर टी इंटू आर ए, तो यहाँ आपके पास आ जाएगा आर ए माइनस आर टी, दिस इज इक्वल टू 1 बाय
आर एक्स, और आर एक्स की वैल्यू आपके पास आ जाएगी आर टी इंटू आर ए, इसका इन्वर्स आप ले लेंगे तो ये आपके पास आर ए माइनस आर टी। तो बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि आपको टोटल वैल्यू पता होती है रेजिस्टेंस की, आपको किसी एक रेजिस्टर की वैल्यू भी पता होती है और आपको दूसरे रेजिस्टर की वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है, तो फिर आप उसको इस फॉर्मूले से फाइंड आउट कर सकते हैं। इस स्लाइड में आपको दो क्वेश्चंस नज़र आ रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन इज 4-8 ohm स्पीकर्स आर कनेक्टेड इन पैरेलल टू द आउटपुट ऑफ एन एम्पलीफायर, व्हाट इज़ द टोटल रेजिस्टेंस अक्रॉस द आउटपुट ऑफ द एम्पलीफायर। यहाँ पे नंबर ऑफ रेजिस्टर्स हमारे पास कितने हैं, 4। रेजिस्टर की वैल्यू हमारे पास है 8 ohm, हमने टोटल रेजिस्टेंस फाइंड आउट करनी है, तो आर टी इज इक्वल टू आर बाय एन, तो आर की वैल्यू आप 8 पुट करें, एन की वैल्यू 4 पुट करें, तो आपके पास टोटल रेजिस्टेंस 2 ओम आ जाएगी। एक और क्वेश्चन है, सपोज दैट यू विश टू ऑब्टेन अ रेजिस्टेंस एज क्लोज टू 150 एज पॉसिबल बाई कम्बाइनिंग टू रेजिस्टर्स इन पैरेलल, कि आप 150 रेजिस्टेंस अचीव करना चाहते हैं और आपके पास एक रेजिस्टर है जिसकी वैल्यू 330 ओम है, तो दूसरे रेजिस्टर की वैल्यू क्या होगी कि आपके पास टोटल रेजिस्टेंस 150 आ जाए पैरेलल सर्किट में। फॉर एग्जांपल आपके पास, मैं सर्किट ड्रॉ कर देता हूँ, एक आपको टोटल रेजिस्टेंस गिवन है 150 ओम, आपको इस रेजिस्टर की वैल्यू पता है, आपने इस रेजिस्टर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो हम इसको लिखते हैं 1/RT इज इक्वल टू 1/, अगर इसको मैं आर ए कह दूं और इस रजिस्टर को मैं आर एक्स कह दूं, तो आर एक्स, तो 1/RX किसके इक्वल हो जाएगा, 1/RT माइनस 1/RA, तो आपके पास ये क्या आ जाएगा, एलसीएम आपके पास आ जाएगा आर टी इंटू आर ए, तो यहाँ आपके पास आ जाएगा आर ए माइनस आर टी, तो आर ए की वैल्यू आपके पास 330 है और आर टी की वैल्यू आपके पास कितनी है, 150 है, तो इस इक्वेशन में आप इनकी वैल्यूज पुट करेंगे और इसको रीअरेंज करेंगे, तो आर एक्स की वैल्यू आपके पास आ जाएगी 275 ओम। नोटेशन फॉर पैरेलल रेजिस्टर्स, सपोज आपके पास एक सर्किट है जिसमें आपके पास रेजिस्टर्स पैरेलल में कनेक्टेड हैं, ये आर वन है, सपोज ये आर टू है, ये आर थ्री है और ये आर फाइव है, और इसके आर टी को फाइंड आउट करने के लिए हमने देखा था कि 1/RT इज इक्वल टू 1/R1 प्लस 1/R2 प्लस 1/R3 प्लस 1/R4, इसको सॉल्व करके हमने आर टी फाइंड आउट किया था। लेकिन अगर इसको जस्ट इक्वेशन में बताना हो कि ये पैरेलल हैं या सीरीज़ में हैं, तो उसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो लेट्स सी वो कैसे लिखते हैं। जब कभी भी आपके पास दो रेजिस्टर्स पैरेलल होंगे, तो आपने उनको दो वर्टिकल लाइन से शो करना है, ये जो सिंबल है ये शो कर रहा है पैरेलल को, तो इस केस में हम लिख सकते हैं कि आर टी इज इक्वल टू आर वन पैरेलल टू आर टू पैरेलल टू आर थ्री पैरेलल टू आर फोर,
इसी तरह अगर आपके पास सीरीज सर्किट हो, साथ साथ हम सीरीज सर्किट को भी देख लेते हैं कि उसके लिए क्या नोटेशन हम यूज़ करते हैं। अगर ये आर वन है और ये आर टू है तो सीरीज सर्किट में आप सिंपली इनको आर वन प्लस आर टू कहते हैं। सो जब रजिस्टर आपके पास पैरेलल में होंगे तो आप उनको ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे और जब सीरीज में होंगे तो आप उनको ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एप्लीकेशन ऑफ ओम्स लॉ, जैसे कि हमने सीरीज सर्किट में ओम्स लॉ को अप्लाई करके सर्किट को एनालाइज किया था, इसी तरह हम पैरेलल सर्किट में भी ओम्स लॉ को अप्लाई कर सकते हैं। क्वेश्चन है, फाइंड द टोटल करंट प्रोड्यूस्ड बाय द बैटरी इन द फॉलोइंग सर्किट। तो हमने इसमें फाइंड आउट क्या करना है, आई टी, इसमें जो डाटा हमें गिवन है वो वी एस हमें गिवन है, हमें आर वन की वैल्यू गिवन है विच इज़ 100 किलो ओम, हमें आर टू की वैल्यू गिवन है विच इज़ 56 किलो ओम। तो आई टी को हम फाइंड आउट करेंगे बाय यूजिंग ओम्स लॉ, आई टी इज इक्वल टू वी एस बाय आर टी। अब आर टी हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, आर टी इज इक्वल टू आर वन इंटू आर टू डिवाइडेड बाय आर वन प्लस आर टू। हमने टू रजिस्टर्स का स्पेशल केस का फार्मूला भी ड्राइव किया था, हम उसको डायरेक्ट यूज़ करते हैं। तो इसमें जब आप आर वन आर टू की वैल्यू पुट करेंगे तो आपके पास आर टी आ जाएगा 35.9 किलो ओम। और इस आर टी को आप जब इस फार्मूले में पुट करेंगे तो वी एस आपके पास 100 था, आर टी आपके पास 35.9 किलो ओम आ गया। जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आपके पास करंट की वैल्यू आ जाएगी 2.79 मिली एम्पियर। एक और क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं, डिटरमिन द करंट थ्रू ईच रजिस्टर इन द पैरेलल सर्किट ऑफ फॉलोइंग फिगर। इस सर्किट में आप देख सकते हैं कि आपके पास तीन रजिस्टर्स हैं जो आपस में पैरेलल हैं, आपको 20 वोल्ट का वोल्टेज सोर्स गिवन है, आपने हर रजिस्टर के से जितना करंट पास कर रहा है वो फाइंड आउट करना है, आई वन आई टू और आई थ्री हमने फाइंड आउट करना है। तो एज वी नो बाय ओम्स लॉ, आई वन इज इक्वल टू वी एस बाय आर वन, आई टू इज इक्वल टू वी एस बाय आर टू एंड आई थ्री इज इक्वल टू वी एस बाय आर थ्री। तो वी एस आप देख सकते हैं कि तीनों में सेम है, सेम इसलिए कि पैरेलल सर्किट में वोल्टेज सेम होती है, करंट डिवाइड हो रहा होता है। तो जब आप इसमें वी एस की वैल्यू 20 पुट करेंगे और आर वन की वैल्यू 1 किलो ओम पुट करेंगे तो आपके पास आई वन करंट आ जाएगा 20 मिली एम्पियर। इसी तरह इस केस में आप वी एस की वैल्यू 20 पुट करेंगे अगेन, आर टू की वैल्यू आप 2.2 किलो ओम पुट करेंगे तो आपके पास आई टू की वैल्यू आ जाएगी 9.09 मिली एम्पियर। इस तरह आई थ्री के लिए आप वी एस की वैल्यू अगेन 20 पुट करेंगे और आर थ्री की वैल्यू 560 ओम पुट करेंगे तो आपके पास आई थ्री की वैल्यू आ जाएगी 35.7 मिली एम्पियर्स। तो आपके पास आई वन और आई टू और आई थ्री की वैल्यूज आ गई हैं बाय यूजिंग ओम्स लॉ। अब इस क्वेश्चन में हमने वोल्टेज वी एस फाइंड आउट करनी है अक्रॉस द पैरेलल सर्किट।
Vs as we know is equal to IT into RT. IT हमें given है which is 10 milliampere and RT is equal to आपने इन तीनों को solve करना है तो parallel में RT हम 1 by RT करके find out करते हैं 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3 तो इस equation में आप R1, R2, R3 की value put करेंगे और इसको simplify करेंगे तो आपके पास RT की value आ जाएगी 136 ओम। अब इस RT को आप यहां put कर दें और IT की value आपके पास 10 milliampere है तो आपके पास VS की value आ जाएगी 1.36 की वैल्यू यहां पुट करते हैं फिर हम RT की वैल्यू पुट करते हैं 136 ओम इन दोनों को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास VS की वैल्यू आ जाएगी 1.36 वोल्ट करंट सोर्सेज इन पैरेलल जैसे कि हमने सीरीज सर्किट में बात की थी वोल्टेज सोर्सेज की कि वोल्टेज सोर्सेज सीरीज सर्किट में ऐड हो रही होती हैं अगर वो सेम डायरेक्शन में होंगी और माइनस होंगी जब वो अपोजिट डायरेक्शन में होंगी इसी तरह आपके पास पैरेलल सर्किट में करंट सोर्सेज होते हैं जो कि ऐड या माइनस हो रही होती हैं जब उनकी डायरेक्शन सेम होती है फॉर एग्जांपल इस क्वेश्चन में आप देखें कि आपके पास तीन करंट सोर्स हैं और तीनों की डायरेक्शन सेम है तीनों में एरो की डायरेक्शन अपवर्ड है तो आप सिंपली इन तीनों को ऐड करके टोटल करंट फाइंड आउट कर सकते हैं जैसे कि आपके पास यहां पे करंट सोर्स इस करंट सोर्स का करंट 1 एंपियर है इस करंट सोर्स का करंट 2 एंपियर है इस करंट सोर्स का करंट 2 एंपियर है तो ये तीनों ऐड होके टोटल 5 एम्पीयर करंट बना देंगे सर्किट बी में आप देखें कि आपके पास इस करंट सोर्स की डायरेक्शन डाउनवर्ड है इस करंट सोर्स की डायरेक्शन अपवर्ड है और इस करंट सोर्स की डायरेक्शन भी अपवर्ड है तो आप क्या करेंगे कि आपने इन दोनों को ऐड करना है तो ये 2 एम्पीयर और 2 एम्पीयर ऐड होकर 4 एम्पीयर बन जाएंगे और क्योंकि इसकी डायरेक्शन डाउनवर्ड है तो 4 में से 1 माइनस करेंगे तो आपके पास टोटल करंट 3 एम्पीयर आ जाएगा तो यहां एक और बात आपको मैं बताता चलूं कि करंट सोर्सेज को हम पैरेलल में ऐड करते हैं उनको हम सीरीज में ऐड नहीं कर सकते और इसी तरह वोल्टेज सोर्सेज को हम सीरीज में ऐड करते हैं और उनको पैरेलल में ऐड नहीं कर सकते करंट डिवाइडर्स अ पैरेलल सर्किट एक्ट्स एज अ करंट डिवाइडर बिकॉज़ द करंट एंटरिंग द जंक्शन ऑफ अ पैरेलल ब्रांचेस डिवाइड्स up into several individual branch currents. अब इस सर्किट में आप देख सकते हैं कि आपके पास total current T जो है वो two branches में divide हो गया है और एक current I1 बन गया और दूसरा current I2 बन गया है. So by KCL IT is equal to I1 plus I2. अब हम करंट डिवाइडर फार्मूला को ड्राइव करते हैं करंट डिवाइडर रूल को हम CDR भी कहते हैं सपोज आपके पास एक सर्किट है जिसमें R1 से लेके RN तक रेजिस्टर्स पैरेलल में कनेक्टेड हैं एज वी नो दैट IX इज इक्वल टू VS बाय RX where IX is the current flowing through the resistor RX. We also know that VS is equal to IT into RT. इस VS की वैल्यू आप यहां पुट कर दें तो आपके पास IX आ जाएगा 1/IT RT divided by RX के इक्वल
और इसको अगर आप रीअरेंज करें तो आप इसको लिख सकते हैं आर टी बाय आर एक्स इंटू आई टी। तो ये जो फॉर्म आपके पास आ गई है, दिस इज नॉन एज जनरल फॉर्म ऑफ सी डी आर। करंट डिवाइडर फार्मूला फॉर टू ब्रांचेस, इस केस में आपके पास टू रेजिस्टर्स हैं, रेजिस्टर आर वन में से करंट आई वन पास कर रहा है, रेजिस्टर आर टू में से करंट आई टू पास कर रहा है। एज वी नो द जनरल फॉर्म ऑफ सी डी आर, आई एक्स इज इक्वल टू आर टी बाई आर एक्स इंटू आई टोटल। और जब हम आई वन करंट फाइंड आउट करेंगे तो आप इसको लिख सकते हैं आर टी बाई आर वन इंटू आई टी। और इसी तरह जब हम आई टू करंट फाइंड आउट करेंगे तो आप इसको लिख सकते हैं आर टी बाई आर टू इंटू आई टोटल। और इस सर्किट का जो आर टी है दैट इज इक्वल टू आर वन इंटू आर टू डिवाइडेड बाय आर वन प्लस आर टू। ये आर टी की वैल्यू आप यहाँ पुट कर दें, यहाँ और यहाँ पुट कर दें तो आपके पास आई वन की जो नई फॉर्म आएगी वो कुछ इस तरह से होगी। इसमें आर वन और आर वन कैंसिल हो जाएगा और आपके पास जो फाइनल फॉर्म आएगी वो आर टू डिवाइडेड बाय आर वन प्लस आर टू इंटू आई टी के इक्वल हो जाएगी। तो ये आपके पास आई वन आ गया। इसी तरह आप आई टू को भी फाइंड आउट कर सकते हैं, या आर टी की वैल्यू पुट कर दें आर वन इंटू आर टू डिवाइडेड बाय आर वन प्लस आर टू डिवाइडेड बाय आर टू इंटू आई टी। तो ये आर टू इस आर टू से कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास आई टू की वैल्यू जो है वो आर वन डिवाइडेड बाय आर वन प्लस आर टू के इंटू आई टी के इक्वल हो जाएगी। तो ये आपके पास आई वन की फॉर्म आ गई और ये आपके पास आई टू की फॉर्म आ गई। अब आप इसमें नोट कर सकते हैं कि जब भी आपने ब्रांच वन का करंट फाइंड आउट करना है, फॉर एग्जांपल आपने आई वन फाइंड आउट करना है, तो आप इसके ऑपोजिट साइड पे जो रजिस्टर होगा जो इस केस में आर टू है उसको ऊपर रखना है, डिवाइडेड बाय दोनों रजिस्टर्स को ऐड कर लेना है और टोटल करंट से मल्टीप्लाई कर देना है जो इस नोड में एंटर हो रहा है। इसी तरह आई टू हम कैसे फाइंड आउट करेंगे कि आई टू इज़ द करंट फ्लोइंग थ्रू दिस रजिस्टर आर टू। तो इस केस में आर टू के ऑपोजिट जो रजिस्टर है आर वन इसको यहाँ ऊपर रख देना है, न्यूमरेटर में डिवाइडेड बाय दोनों का जो सम है उसको डिनोमिनेटर में रख देना है और इसको आई टी से मल्टीप्लाई कर देना है। तो इस तरह आप डायरेक्टली आई वन और आई टू फाइंड आउट कर सकते हैं। फाइंड आई वन एंड आई टू इन दी फॉलोइंग फिगर। अब इस फिगर में आपके पास दो रजिस्टर्स हैं आर वन और आर टू, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं और इसमें टोटल करंट एंटर हो रहा है 100 मिली एम्पीयर। तो इसमें हम आई वन कैसे फाइंड आउट करेंगे, आई वन इज इक्वल टू हमने ये करंट फाइंड आउट करना है जो आर वन में से पास कर रहा है, तो इसके ऑपोजिट जो रजिस्टर है इसको हम न्यूमरेटर में रख देते हैं, डिवाइडेड बाय इन दोनों का जो सम होगा आर वन प्लस आर टू इसको डिनोमिनेटर में रख देते हैं और इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं टोटल करंट 100 मिली एम्पीयर से। आर टू की वैल्यू आप इसमें पुट करें 47 ओम डिवाइडेड बाय आर वन की वैल्यू 100 ओम, आर टू की वैल्यू 47 ओम और इसको 100 मिली एम्पीयर से आप मल्टीप्लाई कर दें
और इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास आई वन की वैल्यू आ जाएगी 32 मिली एम्पियर। इसी तरह आई टू को आप फाइंड आउट कर सकते हैं, आई टू इज इक्वल टू, आई टू इज द करंट थ्रू दिस रजिस्टर आर टू, तो इसके अपोजिट आर वन आ रहा है तो आर वन को ऊपर रखेंगे, डिवाइडेड बाय आर वन प्लस आर टू इंटू टोटल करंट 100 मिली एम्पियर। और इसमें अगेन आप आर वन और आर टू की वैल्यूज पुट करें, इसको सॉल्व करें तो आपके पास आई टू की वैल्यू आ जाएगी 68 मिली एम्पियर। अब हम बात करते हैं पावर इन पैरेलल सर्किट के, पैरेलल सर्किट में पावर कैसे फाइंड आउट की जा सकती है। जैसे कि हमने सीरीज सर्किट में देखा था कि टोटल पावर इज इक्वल टू द सम ऑफ ऑल इंडिविजुअल पावर्स ऑफ ईच रजिस्टर, तो पैरेलल में भी, पैरेलल सर्किट के केस में भी आप ऐसे कर सकते हैं कि आप हर रजिस्टर की अलग से पावर फाइंड आउट करें और उन सब पावर्स को ऐड करेंगे तो आपके पास टोटल पावर आ जाएगी। और उसका जो फार्मूला बनता है, दैट इज पी टी इज इक्वल टू पी वन प्लस पी टू प्लस पी थ्री अप टू पी एन। टोटल पावर को आप इन फार्मूला से भी फाइंड आउट कर सकते हैं कि अगर आपको पैरेलल सर्किट में सोर्स वोल्टेज गिवन है और आपके पास टोटल करंट है तो आप ये फार्मूला यूज़ करेंगे, अगर आपके पास पैरेलल सर्किट में टोटल करंट गिवन है और टोटल रेजिस्टेंस गिवन है तो आप ये फार्मूला यूज़ कर सकते हैं, और इसी तरह आपके पास पैरेलल सर्किट में वोल्टेज गिवन है और टोटल रेजिस्टेंस गिवन है तो आप फिर ये फार्मूला यूज़ कर सकते हैं। क्वेश्चन है, डिटरमिन द टोटल अमाउंट ऑफ पावर इन द पैरेलल सर्किट इन द फॉलोइंग फिगर। अब इस क्वेश्चन में आपके पास देयर आर थ्री रजिस्टर्स आर वन आर टू एंड आर थ्री, ये तीनों आपस में पैरेलल फॉर्म में कनेक्टेड हैं। टोटल करंट आपको गिवन है विच इज 200 मिली एम्पियर। तो सबसे पहले हम आर टी फाइंड आउट करते हैं, आर टी इज इक्वल टू, इसको मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, एज वी नो दैट वन बाय आर टी इज इक्वल टू वन बाय आर वन वन बाय आर टू प्लस वन बाय आर थ्री। आर वन आर टू आर थ्री की वैल्यूज यहाँ पुट करेंगे और फिर इसके इन्वर्स लेंगे तो आपके पास आर टी की वैल्यू आ जाएगी 11.1 ओम। अब हम टोटल पावर फाइंड आउट करते हैं, एज वी नो दैट पी टी इज इक्वल टू आई टी स्क्वायर इंटू आर टी, तो आई टी स्क्वायर जो आपके पास है वो 200 मिली एम्पियर है इंटू आर टी, आपके पास 11.1 ओम आ गया है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास टोटल पावर आ जाएगी 444 मिली वॉट। अब इस सर्किट में पावर हम एक और मेथड से भी कैलकुलेट कर सकते हैं, हम हर रजिस्टर की पावर अलग से फाइंड आउट करते हैं और फिर इन सब को ऐड करेंगे तो वो टोटल पावर के इक्वल हो जाएगा। तो P1 फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास R1 की वैल्यू तो है, हमारे पास यहाँ पे करंट या वोल्टेज की वैल्यू भी होनी चाहिए, तो हम ऐसे करते हैं कि हम इस सर्किट में कि टोटल वोल्टेज फाइंड आउट कर लेते हैं और हमें पता है कि पैरेलल सर्किट में वोल्टेज अक्रॉस ईच रजिस्टर सेम होती है, तो टोटल वोल्टेज हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, वी टी इज इक्वल टू आई टी इंटू आर टी, आई टी आपके पास 200 मिली एम्पियर है, आर टी आपके पास 11.1 ओम है। जब आप इन वैल्यूज को इस फार्मूले में पुट करेंगे तो वी टी आपके पास आ जाएगा 2.2 वोल्ट। तो अब यहाँ से आप P1 कैलकुलेट कर सकते हैं, P1 इज इक्वल टू V स्क्वायर बाय R1, P2 इज इक्वल टू V स्क्वायर बाय R2, P3
3 is equal to V square by R 3, ये आपके पास V total है, तीनों resistor के cross क्योंकि same voltage है, अब जब VT की value यहां put करेंगे और R 1 की value यहां put करेंगे तो आपके पास power आ जाएगी 72.5 milliwatt. This is the power in resistor R1. इसी तरह आप VT की वैल्यू यहां पुट करेंगे और R2 की वैल्यू यहां पुट करेंगे तो आपके पास पावर आ जाएगी 149 मिली वाट. So this is the power in resistor R2. And similarly आपके पास V3 की वैल्यू आ जाएगी 224 मिली वाट. जब आप इन तीनों पावर्स को ऐड करेंगे तो आपके पास टोटल पावर आ जाएगी P1 प्लस P2 प्लस P3 के इक्वल, और इनको ऐड करने के बाद आपके पास जो फाइनल आंसर आएगा वो अगेन 444 मिली वाट होगा. तो आप पावर को ऐसे फाइंड आउट करें इस फॉर्मूले से, इसको आप इस मेथड से फाइंड आउट करें, आपके इस दोनों मेथड्स में सेम पावर आएगी. सम इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज रिलेटेड टू पैरेलल सर्किट. हमने केसीएल की बात की थी व्हिच स्टेट्स करंट एंटरिंग इन अ नोड इज इक्वल टू करंट लीविंग अ नोड. हमने टोटल पैरेलल रेजिस्टेंस फाइंड आउट की थी और उसका फॉर्मूला हमने ये पढ़ा था, आर टी इज इक्वल टू 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3 plus up to 1 by Rn. फिर हमने बात की थी special case for two resistors in parallel. तो हमने RT ये find out किया था कि RT is equal to product of two resistors divided by sum of two resistors. फिर हमने बात की थी कि अगर हमारे पास n equal value resistors हो तो उस कि RT कैसे फाइंड आउट करते हैं, तो वो इक्वल होता है R by N के. अगर आपके पास पैरेलल में दो रेजिस्टर्स कनेक्टेड हैं और आपको टोटल रेजिस्टेंस पता है और एक रेजिस्टर की वैल्यू पता है और दूसरे रेजिस्टर की वैल्यू आपको नहीं पता, तो आप उसके लिए ये फार्मूला यूज करके अननोन रेजिस्टर की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं इन पैरेलल सर्किट. फिर हमने बात की थी इन जनरल करंट डिवाइडर फार्मूला की, which is equal to Ix is equal to RT by Rx into IT. फिर हमने two branch current divider formula देखा था कि अगर आपके पास two resistors parallel में हैं तो आप उनके लिए formula directly ये भी use कर सकते हैं. और फिर total power के लिए हमने formula देखा था कि PT is equal to P1 plus P2 plus P3 up to P N. This is the summary of parallel circuits. Point one is resistors in parallel are connected between two points. अगर आपके पास suppose three resistors हैं तो आप उनको parallel ऐसे connect करेंगे कि वो सिर्फ दो पॉइंट्स के साथ कनेक्टेड होंगे. दिस इज पॉइंट ए एंड दिस इज पॉइंट बी. अगर रेजिस्टर्स इफ दे आर कनेक्टेड इन दिस मैनर दे आर नोन एज पैरेलल रेजिस्टर्स. पॉइंट टू, अ पैरेलल कॉम्बिनेशन हैज मोर देन वन पाथ फॉर करंट. अगर रेजिस्टर्स आपके पास पैरेलली कनेक्टेड होंगे तो उनके पास करंट्स के पाथ भी ज़्यादा होंगे, जितनी ब्रांचेस होंगी उतने करंट पास होंगे. पॉइंट थ्री, द टोटल पैरेलल रेजिस्टेंस इज लेस देन द लोएस्ट वैल्यू रेजिस्टर. अगर आपके पास पैरेलल में दो रेजिस्टर हैं, एक की वैल्यू 1 मेगा ओम है और एक की वैल्यू 1 ओम है, तो आपके पास जो टोटल रेजिस्टेंस आएगी दैट विल बी वेरी वेरी नियर टू 1 ओम. पॉइंट फोर, the voltages across all branches of a parallel circuits are the same. Parallel circuit में voltages same होती हैं जबकि currents different होती हैं.
पॉइंट नंबर फाइव, करंट सोर्सेज इन पैरेलल एट एल्जेब्रिकली। जैसे कि सीरीज सर्किट में हमने देखा था कि वोल्टेज सोर्सेज एल्जेब्रिकली ऐड हो रही होती हैं सीरीज में, तो करंट सोर्स पैरेलल में एल्जेब्रिकली ऐड हो रहे होते हैं। पॉइंट सिक्स, किरचॉफ्स करंट लॉ हमने पढ़ा था, इट स्टेट दैट द सम ऑफ द करंट्स इनटू अ जंक्शन इज इक्वल टू द सम ऑफ करंट आउट ऑफ द जंक्शन। पॉइंट सेवन, दिस इज अनदर वे टू स्टेट KCL, the algebraic sum of all the currents entering and leaving a junction is equal to zero. Point eight, a parallel circuit is a current divider, so called because the total current entering the junction of a parallel branches divides up into each of the branches. अगर आपके पास parallel circuit में एक नोड में टोटल करंट एंटर हो रहा है तो वो टोटल करंट हर ब्रांच में डिवाइड हो जाता है पैरेलल सर्किट में। पॉइंट नंबर फाइव, पॉइंट नंबर नाइन, इफ ऑल ऑफ द ब्रांचेस ऑफ अ पैरेलल सर्किट हैव इक्वल रेजिस्टेंस, द करंट थ्रू ऑल ऑफ द ब्रांचेस आर इक्वल। अगर आपके पास इक्वल वैल्यू रेजिस्टर्स हैं पैरेलल में तो उन सब में से करंट भी सेम पास करेगा, बट वो टोटल करंट के इक्वल नहीं होगा। उन करंट्स को हम फाइंड आउट कर सकते हैं CDR से। पॉइंट नंबर टेन, द टोटल पावर इन अ पैरेलल रेजिस्टिव सर्किट इज द सम ऑफ ऑल ऑफ द इंडिविजुअल पावर्स ऑफ द रेजिस्टर्स मेकिंग अप द पैरेलल सर्किट। पैरेलल सर्किट में टोटल पावर आप कैसे फाइंड आउट करते हैं कि आप हर रेजिस्टर की पावर फाइंड आउट करते हैं, फिर उन सब पावर्स को आप ऐड करते हैं तो वो टोटल पावर के इक्वल आ जाता है। पॉइंट 11, द टोटल पावर फॉर अ पैरेलल सर्किट कैन बी कैलकुलेटेड विद द पावर फार्मूलाज। हमने पावर फार्मूलाज भी पढ़े हैं कि अगर आप डायरेक्टली टोटल पावर फाइंड आउट करना चाहते हैं तो वो आप कैसे कर सकते हैं। पॉइंट 12, इफ वन ऑफ द ब्रांचेस ऑफ अ पैरेलल सर्किट्स ओपन, द टोटल रेजिस्टेंस इंक्रीजेज एंड देयरफॉर द टोटल करंट डिक्रीजेज। अगर आपके पास पैरेलल सर्किट में कोई एक ब्रांच भी ओपन हो जाती है या कोई एक रेजिस्टर भी डैमेज हो जाता है तो आपके पास टोटल करंट इंक्रीज हो जाता है और टोटल रेजिस्टेंस डिक्रीज हो जाती है। तो हमने अभी डिटेल्ड समरी देखी थी पैरेलल सर्किट्स की, और हमने पैरेलल सर्किट से रिलेटेड बहुत से टॉपिक्स डिस्कस किए हैं और कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व किए हैं, और हम नेक्स्ट लेक्चर में पैरेलल सर्किट से रिलेटेड बहुत से क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे ताकि हमें पैरेलल सर्किट्स की अच्छे से अच्छी समझ आ जाए। तो इसके साथ ही हमारा आज का लेक्चर कंप्लीट होता है। अल्लाह हाफिज़।